आज हम 503 कोड के लेसन नंबर 17 को डिस्कस करेंगे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही अहम टॉपिक है लैंग्वेज लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, साउंड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसमें हम डिफरेंट किस्म के ब्रांचेस पढ़ेंगे और उनको देखेंगे कि उसमें वो क्या ब्रांचेस क्या की रोल अदा करती है। सबसे पहले फोनेटिक्स है। फोनेटिक्स होती क्या है? Phonetics is a concern with how sounds are produced, transmitted and perceived। इसमें ये बता रहा है कि साउंड्स, आवाज़ें कैसे पैदा होती हैं, कैसे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट होती हैं और उनको प्रिजर्व कैसे किया जाता है। उसके बाद फोनोलॉजी है। फोनोलॉजी इज कंसर्न विद हाउ साउंड्स फंक्शन इन रिलेशन टू ईच अदर इन लैंग्वेज। मतलब लैंग्वेज के फंक्शंस क्या होते हैं एक दूसरे के साथ मिलने के लिए और एक दूसरे के साथ रिलेशन के लिए फंक्शंस क्या होते हैं। ठीक है। इन अदर वर्ड फोनेटिक इज अबाउट साउंड ऑफ लैंग्वेज, फोनोलॉजी अबाउट साउंड सिस्टम ऑफ लैंग्वेज। कहना ये चाह रहा है कि जो फोनेटिक इज़ अबाउट साउंड लैंग्वेज की साउंड्स के बारे में, और फोनोलॉजी जो होती है वो साउंड सिस्टम के बारे में है। वो कहता है जी फोनेटिक्स इज डिस्क्रिप्टिव टूल नेसेसरी टू स्टडी ऑफ फोनोलॉजिकल एस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज, वाइल जबकि फोनोलॉजी is an effective based on theory what every speaker of language unconsciously knows about the sound pattern of therefore phonology is concerned with the abstract or mental aspect of the sound in language rather than the actual physical articulation of speech sound। उसके बाद फोनेटिक्स को हम डिटेल में पढ़ते हैं। फोनेटिक्स क्या होती है? सेंट्रल कंसर्न इन फोनेटिक्स इज द डिस्कवरी हाउ स्पीच साउंड्स आर प्रोड्यूस। इसमें बताना चाह रहा है कि आप लफ्ज़ प्रोड्यूस कैसे करते हैं, बोलते कैसे हैं। तो ये फोनेटिक्स में आता है। हाउ दे आर यूज इन स्पोकन लैंग्वेज, हाउ वी कैन रिकॉर्ड स्पीच साउंड्स विद रिटन सिंबल्स एंड हाउ वी रिकग्नाइज। कहते हैं जी ब्रांचेस क्या होती हैं फोनेटिक्स की। सबसे पहले आर्टिकुलेटरी फोनेटिक्स है, ये में फर्स्ट ब्रांच है इसकी। द स्टडी ऑफ हाउ स्पीच साउंड आर मेड आर आर्टिकुलेटेड। इसमें बताता है कि साउंड्स कैसे बनाए जाते हैं और उनको अदा कैसे किया जाता है। अकोस्टिक फोनेटिक्स ये दूसरी ब्रांच है। इसमें डील्स विद द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ स्पीच साउंड सच एज साउंड वेव इन द एयर। फिजिकल मतलब किस तरह आपकी आवाज़ प्रोनाउंस होती है। ऑडिटरी फोनेटिक्स क्या होती है? मतलब डील्स विद द परसेप्शन ऑफ स्पीच बाय द एयर। डील मतलब आवाज़ों के कानों के थ्रू। तो ये डिफरेंट किस्म की आवाज़ें हैं, जिस तरह पी, बी, टी, डी, के, तो जी, एफ। तो ये डिफरेंट किस्म के फोनीम्स एंड इसके सिंबल्स हैं, कॉन्सोनेंट्स हैं। फोनीम्स क्या होते हैं जी? फोनीम्स इट इज़ अ मीनिंग डिस्टिंग्विश साउंड इन द लैंग्वेज। व्हेन वी लर्न द अल्फ़ाबेट्स राइटिंग वी आर एक्चुअली इन द कंसेप्ट ऑफ फोनीम्स। मतलब वो कह रहा है कि जब अल्फ़ाबेट सीख रहे होते हैं तो एक जो अल्फ़ाबेट्स होता है वो एक फोनीम होता है। फोनीम जिस तरह टी एक फोनीम है, एक सिंबल भी है, तो इसको हम फोनीम कहते हैं। तो आर्टिकुलेशन ऑफ साउंड्स को अनाउंस कैसे किया जाता है, अदा कैसे किया जाता है, ये डिफरेंट किस्म की स्ट्रेटजीज हो सकती हैं। और कहते हैं ऑल द साउंड्स वी मेक व्हेन वी स्पीक आर द रिजल्ट ऑफ मसल्स कंट्रैक्टिंग। जैसे हम बोल रहे होते हैं तो हमारे जो जबड़े होते हैं वो हिल रहे होते हैं, टंग, टीथ, ये सारे हमारी आर्टिकुलेशन में बहुत ही अहम रोल अदा करते हैं। तो यहाँ इसका डिफरेंस बताने की कोशिश की है उसने, फोनेटिक्स और फोनोलॉजी में फ़र्क क्या होता है। कहता है जी स्टडी ऑफ द नेचर ऑफ साउंड इट सेल्फ, द स्टडी ऑफ द साउंड सिस्टम ऑफ द लैंग्वेज। साउंड इट सेल्फ और सिस्टम ऑफ द लैंग्वेज, वो सिस्टम है, ये साउंड है। कहता है जी सिंपली डिस्क्राइब द आर्टिकुलेटरी एंड अकोस्टिक प्रॉपर्टी ऑफ फोनीम स्पीच साउंड, स्टडी ऑफ साउंड इंटरैक्ट सिस्टम। मतलब इसमें कैसे अदा किया जाता है और उसके लिंक कैसे होता है। स्टडी विच साउंड्स आर प्रेजेंट इन द लैंग्वेज एंड हाउ दिस साउंड्स कैन बी प्रेजेंटेड। तो इसमें ये सारी डिफ्रेंशिएट प्रोसीजर बताया होता है कि फोनेटिक्स और फोनोलॉजी में डिफरेंस क्या होता है। तो बहुत सारा डिफरेंस है इसमें, काफ़ी चीज़ें
डिफरेंशिएट क्रिएट करती हैं। फोनेटिक स्टडी ऑफ आर्टिकुलेशन इंडिविजुअल साउंड वेरी अकॉर्डिंग टू डायलेक्ट एंड अदर फैक्टर्स। उसके बाद फोनोलॉजी स्टडी हो सिलिबिफिकेशन एंड अदर फोनीमेना इफेक्ट ऑन द आर्टिकुलेशन ऑफ साउंड। उसके बाद इंटरनेशनल फोनेटिक एसोसिएशन क्या होती है कि मतलब कौन सी एसोसिएशन है जिसके थ्रू हम फोनेटिक सीखते हैं, और ये एक अदारा है। वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट अचीवमेंट ऑफ फोनेटिक इन द पास्ट सेंचुरी हैज़ बीन टू अराइव ए सिस्टम फोनेटिक सिंबल दैट एनीवन कैन लर्न टू यूज़, जिसको हम IPA एब्रीवेशन में IPA कहते हैं, इंटरनेशनल फोनेटिक एसोसिएशन। मतलब वर्ड्स को, स्पीच साउंड को कैसे अदा किया जाता है, डिफरेंट किस्म के कॉन्सोनेंट्स कैसे हम बोलते हैं, वोवल्स कैसे बोलते हैं, तो इसमें डिफरेंट किस्म के ऑब्जर्वेशन हो सकती है। उसके बाद वॉइस्ड एंड वॉइसलेस, कुछ लफ्ज़ होते हैं जिनकी आवाज़ होती है, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनकी आवाज़ नहीं होती, जिसमें हम जैसे साइलेंट में SILENT बोल रहे हैं, लेकिन सम वर्ड्स ऐसे हैं जिनकी आवाज़ नहीं आ रही, साउंड नहीं आ रहा, साइलेंट है। तो टफ जिस तरह है, ये सारे कुछ वॉइस मतलब जिनकी आवाज़ आती है, साउंड्स होते हैं, कुछ की नहीं आती, वॉइसलेस होते हैं। उसके बाद प्लेस एंड मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन। प्लेस ऑफ आर्टिकुलेशन क्या होती है? वंस द एयर हैज पास थ्रू द लैरिंक्स इट कम अप एंड आउट थ्रू द माउथ एंड द नोज। जिस तरह मैं बोल रहा हूँ तो मेरी आवाज़ कानों से जस्ट हवा आ रही है और मुंह से मैं प्रोनाउंस कर रहा हूँ। तो प्लेस ऑफ जहाँ से आवाज़ निकल रही है, मतलब आवाज़ तो आ रही है इधर से, मतलब आप के नीचे, मतलब डिफरेंट एरिया से, लेकिन जब आप बोल रहे हैं तो उसमें काफ़ी फंक्शंस हो रहे हैं, आपका मुंह हिल रहा है, आपके टीथ हिल रहे हैं, तो जिस तरह डिफरेंट किस्म के आर्टिकुलेशन हो रही है। उसके मैनर क्या होते हैं, आर्टिकुलेशन को कैसे हम अदा करते हैं, मतलब हम मैनर सीखते हैं इसमें। वोवल्स कंसोनेंट्स जो कहते हैं कि इंग्लिश में कुछ साउंड्स वॉइस्ड होते हैं उनको बोलते हैं तो वो वोवल्स हो जाते हैं, कुछ नहीं होते तो उनको नहीं बोलते तो कॉन्सोनेंट्स हो जाते हैं। तो इस तरह की ये चीज़ें हो सकती हैं, मतलब ये वॉइस्ड और वॉइसलेस साउंड्स हो सकते हैं। इसमें नसल्स हैं, लिटरल हैं, अप्रॉक्सीमेंट्स हैं, मतलब ये सारी आपके पार्ट्स ऑफ बॉडी के बारे में और जहाँ से आपकी आवाज़ की आर्टिकुलेशन हो रही है उसके बारे में। उसके बाद वावल्स क्या होते हैं, कहते हैं वावल्स टाइप ऑफ साउंड फॉर देयर इज नो क्लोजर ऑफ थ्रोट और माउथ एट एनी पॉइंट वेयर वोकलाइजेशन अकर्स। मतलब वावल्स वर्ड्स ऐसे होते हैं कि जिनको हम बोलते हैं तो आपका थ्रोट जो गला है और मुंह, वो मतलब वोकलाइजेशन उनमें अक्र होती है, वो एक किस्म की आवाज़ पैदा होती है। द टंग इज़ क्वाइट हाई इन द माउथ, वो कहता है ज़बान आपकी क्वाइट होती है। मिड वोवल्स, ये मुख्तलिफ़ किस्म के शॉर्ट एंड लॉन्ग वोवल्स होते हैं, ये डिफरेंट किस्म के, मतलब हम जब वोवल को अदा करते हैं तो कुछ वोवल्स को लंबा बोलते हैं, कुछ को कम बोलते हैं, तो ये थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर है। मतलब इसमें हमने इन चीज़ों को सीखना कि फोनेटिक्स और फोनोलॉजी में, कि फोनेटिक्स में हमने साउंड्स कैसे प्रोड्यूस करते हैं, उसके बाद फोनोलॉजी में उनका इंटरेक्शन कैसे होता है, उनका कम्बिनेशन कैसे होता है और वो एक दूसरे के साथ कैसे मिलते हैं। तो ये डिफरेंट किस्म की चीज़ें हैं। ये डिटेल में जब हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे फोनेटिक साउंड्स के वोवल्स, तो उसमें ये सारी चीज़ें होते हैं। शॉर्ट वोवल्स कैसे होते हैं? शॉर्ट इंग्लिश एज ए लार्ज नंबर ऑफ वोवल्स ऑन विच में हैव क्वाइट डिफरेंट लेंथ इन डिफरेंट। शॉर्ट वोवल्स आर ओनली relatively short. They are 5 long vowels. They are vowels which tend to be longer than the short vowels. It is necessary to say in similar context because the length of all English vowel sounds varies according to their context and the presence or absence. The symbol consists of one vowel symbol plus length mark or dots. उसके बाद डिप्थोंग्स क्या होते हैं? डिप्थोंग्स, दो वावल्स को मिला दिया जाए तो डिप्थोंग बन जाता है। दो वावल्स का जो मजमू होता है उसको हम डिप्थोंग्स कहते हैं। डिप्थोंग आर सिमिलर टू द लॉन्ग वावल डिस्क्राइब अबव। द टोटल नंबर ऑफ डिप्थोंग इज 8।
तो क्या कह रहा है कि डिप्थोंग के तादाद जो 8 होती है। तो जब हम राइटिंग की बात करते हैं तो उसमें हमारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो डिफरेंट होते हैं। जब हम स्पीकिंग की बात करते हैं तो उसमें ऑलमोस्ट 44 साउंड्स होते हैं। तो लेकिन दोनों में डिफरेंस है आपके राइटिंग ग्रामर में और आपकी स्पीच साउंड्स में। वॉवल्स और कंसोनेंट्स और डिप्थोंग्स में फ़र्क होता है। जिस तरह ऐसे अल्फ़ाबेट्स 26 होते हैं, इसमें 5 वॉवल्स होते हैं और 2 सेमी वॉवल्स होते हैं, बाकी कंसोनेंट्स होते हैं। लेकिन अगर हम स्पीकिंग पॉइंट ऑफ से बात करें, स्पीच साउंड्स के वाले से बात करें तो 44 हमारे होते हैं अल्फ़ाबेट्स इन स्पीच साउंड। उसमें कुछ वॉवल्स होते हैं, कुछ डिप्थोंग्स होते हैं, कुछ कॉन्सोनेंट्स होते हैं, कुछ शॉर्ट वॉवल्स होते हैं, कुछ लॉन्ग वॉवल्स होते हैं। तो इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है हमारी वो ग्रामर में, और जिसमें हम रीड करते हैं रीडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी ये चीज़ें डिफरेंट हैं, और स्पीकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी चीज़ें डिफरेंट है। मतलब स्पीच साउंड्स के हवाले से बात करें तो स्पीच साउंड्स में काफ़ी वैरायटी ऑफ डिफ्रेंशिएट है, मतलब मुख्तलिफ़ किस्म का डिफरेंस है। शॉर्ट वॉवल्स होते हैं, लॉन्ग वॉवल्स होते हैं, उसके बाद डिप्थोंग्स होते हैं, उसके बाद आपके कॉन्सोनेंट्स हैं। तो ये सारी चीज़ें मुख्तलिफ होती हैं। जब किसी एक लेक्चर में हम डिटेल से इनको डिस्कस करेंगे कि कॉन्सोनेंट्स कौन कौन से हैं और कितने हैं, उसके बाद हम वॉवल्स देखेंगे कि कितने हैं, और शॉर्ट वॉवल्स कितने हैं, लॉन्ग वॉवल्स कितने हैं। ये सारी चीज़ें हम एक लेक्चर सेट करेंगे और उसमें ये सारी चीज़ों को एलेबोरेट करेंगे। आपने मेन बस इस चीज़ को ख्याल रखना है कि फोनेटिक्स क्या होती है और उसकी ब्रांचेस क्या होती हैं, और फोनोलॉजी क्या होती है, उसकी ब्रांचेस क्या होती हैं, और फोनेटिक्स और फोनोलॉजी में फ़र्क क्या है। फोनेटिक्स साउंड्स को कैसे अदा बोला कैसे जाता है, निकलते कैसे हैं, और उसके बाद जो फोनोलॉजी है कि लैंग्वेज के फंक्शन जो एक दूसरे से मिल के जो फंक्शन अदा करते हैं या फंक्शन का रोल होता है वो कैसे डेवलप करते हैं। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। इसमें हमने फोनेटिक्स एंड फोनोलॉजी के बारे में डिस्कस किया। ये बहुत ही अहम टॉपिक है स्पीकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से, टीचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही की रोल अदा करता है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम बाकी जो स्पीच साउंड्स या बाकी जो ब्रांचेज रह गई हैं उनको डिस्कस करेंगे, जिसमें सिंटैक्स है, मॉर्फोलॉजी है, और इस तरह और जो लिंग्विस्टिक्स की ब्रांचेज हैं उनको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे।